बसमिल नाजरीन आ, बड़ी अहम अपडेट्स सामने आ रही हैं वज़ी अजम इमरान खान सबक़ वज़ी इमरान खान ने तहरीक अदम अतमाद में नाकाम होने के बाद अपनी सियासी सरगर्मियों का आगाज़ आज दस अप्रैल से ही आ, उनका आगाज़ कर दिया है आज तहरीक इसाफ़ की कोर कमेटी का अजलास हुआ और तहरीक इसाफ़ की कोर कमेटी ने फैसला किया है कि आवाम के अंदर और बाहर मौसर अपोजीशन का किरदार अदा करेंगे तहरीकानसाफ़ के चेयरमैन इमरान खान की ज़ैर सदारत पार्टी की कोर कमेटी का अजलास हुआ जिसमें कौर कमेटी के मंबरान पंजाब और खैबर पखनखा के वज्राय और गवर्नर्स पार्टी की सीनियर क़ियादत ने शिरकत की ज़राए का कहना है कि अजलास में मौजूद सियासी सूरत हाल के पेश नज़र आइंदा की सियासी हकमत अमली पर गौर किया गया वजीरज़म के लिए कागजात नामजदगी जमा करवाने से मुतक मशावरत भी हुई और पार्टी में जो इजलास में तहरीक इंसाफ की बतौर अपोजिशन पार्टी हमत अमली तय की गई कोर कमेटी ने फैसला किया कि अवाम के अंदर और बाहर एक मौसर अपोजीशन का किरदार अदा करेंगे कॉर कमेटी के अजलास में मुल्क भर में पुरान एहत से मुतल तैयारियों का जायजा लिया गया और आज से शुरू होने वाली अवामी रबता मुहम पर भी तबादला ख्याल किया गया जबकि फैसला किया गया है कि इंसाफ मंगल के रोज़ पिशावर में बड़े जलसा आम का इनका करेगी और पिशावर जलसे से सबक वजी अजम इमरान खान अवामी रा मुहम का आगाज करेंगे इजलास में पार्टी की तंजीम साजी जल्द मुकम्मल करने का फैसला किया गया और कोर कमेटी ने कहा कि अगले इंतबात की टिकटों की तकसीम के लिए पार्लिमानी बोर्ड मुतहर कर दिया गया है तहरीक इंसाफ बड़े भरपूर तरीके से और बड़े पुरजोश अंदाज़ में इस बात का ऐलान कर रही है कि वो अगले इलेक्शन के लिए तैयारी कर रही है अवामी रबता मुहम का आगाज़ कर रही है इसके साथ साथ नए कायदेवान के लिए शहबाज़ शरीफ़ और शाह महमूद क्रैशी ने कागजा नामजदगी जमा करवाए हैं गुजशत रोज़ इमरान खान के ख़िलाफ़ जब तहरीक एतम कामयाब होगी तो अब नए कायदान के इंतब का अमल शुरू हो चुका है जिसके लिए कायद का आजाद नामजदगी जमा कराने के लिए आज दोपहर यानी इतवार के रोज़ दोपहर दो बजे का वक्त था मुतहदा अपोजिशन की जानब से नए कायद एवान के लिए मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ के एक आजाद नामजदी करा दिए गए हैं शहबाज शरीफ ने ख़ुद काज नामजदी जमा करवाए और ख्वाजा आसफ़ और राना तनवीर शहबाज शरीफ के तायद कुनंदा और तस्दीकंदा हैं शहबाज शरीफ की जानब से बारह काज नामजदगी जमा कराए गए हैं दूसरी जानब तहरीक इंसाफ ने भी मैदान खुला न छोड़ने का फैसला किया है और नए कायद ऐवान के लिए सबक वजीर खारजा और पी टी आई के नायब सदर शाह महमूद क्रेशी के कागजात नामजदी जमा करा दिए हैं शाह महमूद क्रेशी के तायद कुनंदा और तस्दीकंदा आमर डोगर और अली मोहम्मद खान हैं जबकि शाह महमूद क्रेशी की जानब से चार काजात नामजदगी जमा कराए हैं वाज रहे कि मुतह अपोजीशन की जानब से इमरान खान के खिलाफ तहरीक अतमाद कामयाब होने के बाद कैयम मकाम स्पीकर कौमी इसम्बली अयाज़ सादक ने ऐलान किया था कि नए वजे अजम का इंतब कल बरोज़ पीर होगा इंतबाब के लिए कागजात नामजदगी दोपहर दो बजे तक जमा कराए जा सकते थे और उनके मुताबिक वजारत उजमा के लिए जमा कराए गए कागजात नामजदगी की स्क्रूटनी तीन बजे तक मुकमल हो जानी थी जो हो चुकी है और नए वजेजम का इंतब मोरखा ग्यारह अप्रैल बरोज़ पर होगा और उसके बाद अजलास ख़त्म हो गया था अब इस वक्त सूरत हाल यह कि कागजात नामजदगी तो जमा हो चुके हैं लेकिन कागजात नामजदगी पर तहरीक इंसाफ ने शहबाज शरीफ साहब के जो कागजात नामजदगी हैं उन पर एक कानूनी नुकते की बुनियाद पर एतराज़ उठाया है पी टी आई के बाबरवान ने शहबाज शरीफ की जानब से वजारत उमा के लिए जमा कराए गए जो कागजात हैं उन पर एतराज़ उठाया नए कायदान के काजात नामजदगी की जाँच पड़ताल का अमल शु, शुरू किया जा रहा है ताहम मुतहदा अपोजीशन की जानब से वजारत उजमा के लिए नामजद मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ के काजात नामजदगी पर पी टी आई के बाबरवान ने शाह महमूद कुरेशी की जानब से एतराज़ उठाया है बाबर अवान नेतराज़ा पढ़ना शुरू कर दिए और कहा कि शहबाज शरीफ पर मुकदमात दर्ज हैं आर्टिकल दो सौ तैंतीस कागजात नामज़दगी को मंजूर करने या मुस्तरद करने का तीन जगह पर इख्तियार देता है शहबाज शरीफ के कागजा नामजदगी मस्रद किए जाएँ स्पीकर कौमी इसम्बली ने कहा कि शहबाज शरीफ और शाह महमूद कुरैशी के कागजात नामजदगी जमा हुए हैं हम स्क्रूटनी करने जा रहे हैं अगर किसी को इन कागजात पर एतराज़ है तो वो इस बारे में वो बता सकता है कि कागजात नामजदगी पर उनके क्या क्या एतराज़ात हैं लेकिन एक बड़े सीनियर जर्नलिस्ट हैं खाबर घुमन साहब उन्होंने खबर दी है कि तहरीक इंसाफ़ ने कौमी इसम्बली से आ, मुस्ताफी होने का ऐलान कर दिया है तमाम अरकान जो हैं वो मुस्ताफी होना चाहते हैं और ये आ, ख, मुस्ताफी होने की बुनियादी वजह यह है कि अगर शहबाज शरीफ साहब वजारतमा के लिए आते हैं तो फिर इंसाफ मुस्ताफी हो जाएगी क्योंकि ये खबर अभी तक ठीक तरीके से सामने नहीं आ सकी कोई ज़्यादा इसकी तस्दीक नहीं हो सकी लेकिन बहराल खबर घूमन एक बड़े सीनियर जर्नलिस्ट हैं उनकी जानब से ये खबर सामने आई है इसके अलावा सदर ममलिकत आरफ अलवी जो है उन्होंने मुस्ताफी ना होने का फ़ैसला किया है और वह अपना जो काम है वो जारी रखेंगे और ये बड़ी अहम ख़बर है और इसके साथ साथ एक और बड़ी अहम ख़बर यह है कि ये कहा जा रहा था कि इंसाफ के जो मुनहरफ अरकान हैं वो कौमी इसम्बली में उनके खिलाफ रेफरेंस दायर होगा तो वह जो रेफरेंस है कौमी इसम्बली में तहरीक इसाफ के मुनहरफ अरकान के बारे में वो भी गैर मुसर हो होने का अम्कान है तो अभी तक की जो ताज़ा तरीन इतलात हैं वो सारी ये हैं इमरान खान साहब बड़े पुरजोश लहजे में दोबारा आ रहे हैं और जिन लोगों ने आज उनसे मुलाकात की है तो उन्होंने कहा कि वो बिल्कुल फ़्रेश लग रहे थे और उनके अंदर जो कॉन्फिडेंस था वो बहुत ज़्यादा था हमने ये भी देखा कि इमरान ख़ान साहब गुजशत दिनों जब कई सहाफ़ी उनसे मिलने के लिए गए सियासतदानों ने उनसे मुलाकातें कि तो उनका जो स्टाइल था उनका जो बॉडी लैंग्वेज थी वो बड़ी भरपूर थी और ऐसा नहीं लग रहा था कि वो कहीं से भी इलेक्शन हार रहे हैं या तहरीक आदमाद वो हार जाएंगे वो बड़े भरपूर और बड़े पुरजोश लम्हे जो थे वो उस उस तरीके से उन्होंने अपने आप को बड़ा कंपोज़ करके रखा हुआ था और इसी तरीके से कल वो वज़ी हाउस से भी रख्सत हुए और अभी वो क्योंकि सड़कों में जा रहे हैं एहतजाज करने के लिए जा रहे हैं तो इस बात की उम्मीद की जा सकती है कि वो आने वाले दिनों में मुतद अपोजिशन जो अब हुकूमत करने जा रही है उसके लिए कोई आसान रास्ता नहीं रखेंगे बल्कि जो सूरत हाल होगी वो इंतहाई टफ़ होगी और वो सड़कों पर धरने की सियासत और जितना भी वो पहले कर रहे थे वो उसी के जरिए दोबारा आएँगे और हुकूमत के लिए बड़ी मसाइल और रुकावटें जो हैं वो पेश कर वो बना सकते हैं और ये कोई जो सियासत है वो कोई इतना आसानी के साथ मुतहदा अपोजीशन ना कर सके और उसकी बुनियादी वजह भी यही है कि मुतहद अपोजिशन आने के बाद आवाम को क्या रिलीफ दे सकती है क्योंकि उनके, उनके पास ये एक महीने बाद सूरत हाल बिल्कुल वही होगी जो आज इस वक्त इमरान ख़ान साहब के ख़िलाफ़ है उनके बारे में कहा जा रहा है कि उन्होंने महंगाई की उनकी वजह से आ, इदारों के दरमियान तसादम और टकराव की सूरत हाल पैदा हुई तो मेरा ख़्याल ये है कि एक महीने दो महीने के अंदर मुतहदा अपोजीशन भी सूरत हाल को बेहतर नहीं बना सकेगी और जब वो बेहतर नहीं बना सकेगी और के सामने साथ उन्होंने वही वादे किए हुए हैं जो वादे उन्होंने तहरीक इंसाफ की गमेंट ने इमरान खान साहब ने लोगों के साथ किए थे तो जब वो भी इन वादों को फुलफ़िल नहीं कर सकेगी पूरा नहीं कर सकेगी तो फिर नतीजे के तौर पर लोग इन पर भी एतराज़ करना शुरू कर देंगे और जब वो एतराज़ा होंगे और उस वक्त अपोजिशन में तहरीक इंसाफ होगी और तहरीक इंसाफ बढ़ चढ़ कर इनके खिलाफ बात करेगी तकरीरें करेगी अवामी जो राय आमा है उससे हमवार करने की कोशिश करेगी तो फिर तहरीक इंसाफ के पास एक अच्छा चांस होगा कि वो अगले इलेक्शन से पहले पहले मौजूदा जो हुकूमत होगी उसके खिलाफ एक पूरे का पूरा माहौल बना सकेगी लेकिन दूसरी तरफ सूरत हाल ये भी है कि मुतहदा अपोज़िशन जो अपनी हुकूमत कायम करने जा रही है तो वो नैब के कवानीन के अंदर और इंतबी असलाहत के हवाले से कुछ चीज़ें करने के फ़ौर बाद हुकूमत ख़त्म करना चाह रही है और वो भी इलेक्शन में जाना चाह रही है और इलेक्शन उसके बाद उसकी ख्वाहिश है कि जो बजट है वो मुतहदा अपोजीशन ना पेश करे क्योंकि बड़ा टफ बजट होगा और अवाम फिर अगर टफ बजट आता है तो इलेक्शन में इनके खिलाफ आ, वोट कर सकते हैं तो इसलिए उनकी ये ख्वाहिश है कि जो बजट है वो निगरान हुकूमत पेश करे और वो निगरान हुकूमत क़ायम होने से पहले पहले और बजट आने से पहले पहले इकतदार छोड़ दें और सिर्फ नैब आर्डिनंस में तरामीम और इंतबी असला जो हैं उसमें जो तरामीम है वो करके इकतदार छोड़ के इलेक्शन की तैयारी करें